नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार आप सभी का फिर से मेरे YouTube चैनल में। और मैं हूं बनवारी बैरागी। तो दोस्तों आज के वीडियो हम बात करने वाले हैं पशुपालन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जो कि मैं आज अभी आया हूं नीमच, और नीमच के जस्ट पास में एक गांव है जहाँ पे कि पशुपालन करते हैं यहाँ पे। और समथिंग 20 गाय के लगभग इनके पास में 20 गायें और एक बफेलो यानी कि एक भैंस भी इन्होंने रख रखी है यहाँ पे। तो आज मैं बताने वाला हूँ कि इनसे इनको कितनी इनकम हो जाती है और क्या क्या इन्होंने टारगेट लगा रखा है, मतलब डेली का इनका कितना खर्चा हो जाता है, महीने की कितनी इनकम हो जाती है और गायें कितना दूध इनको देती हैं और खाने पीने की इनके लिए क्या सुविधा है, सारी डिटेल मैं आज आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे अभी 20 गाय का समथिंग है, और यहाँ पे जो काम करते हैं किसान भाई उनसे अपन बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि कितनी गाय यहाँ पे हैं और कितनी गाय यहाँ पे दूध देती है और इनका टोटल खर्चा कितना होता है डेली का, मतलब इनको क्या क्या खिलाते हैं। तो किसान भाई से आज पूछेंगे अपन, तो बात करते हैं इनसे। तो ये है हमारे यहाँ पे काम करने वाले भैया। नाम क्या है आपका? अर्जुन। अर्जुन जी आगे? गुजर। अर्जुन जी गुजर, जो कि यहाँ पे काम करते हैं गायों का। और आज इनसे बात करते हैं, अपन पूछते हैं कि क्या क्या इनको खिलाते हैं और क्या क्या इनको देते हैं, किस हिसाब से इनको गायों को रखते हैं, कई बार भी ले जाते हैं घुमाने, या और दूध कितना होता है, सारी डिटेल आज इनसे पूछेंगे। तो भैया कितनी गायें हैं यहाँ पे टोटल? 20-22 गाय। 20-22 गाय समथिंग यहाँ पे है। और दूध कितनी गाय देती है? दूध दे रही है अभी तो 12 से 13। हाँ, 12 से 13 गाय दूध देती है। तो डेली का कितना दूध देता है दोनों टाइम का अपने? दोनों टाइम का 1.5 क्विंटल करीब होता है। हाँ, 1.5 क्विंटल समथिंग। तो दोस्तों 1.5 क्विंटल के समथिंग दूध यहाँ पे हो जाता है। वो ये 12 से 13 गाय दूध देती है। और इनको क्या क्या खिलाते हो, मतलब क्या क्या देते हैं उनको खाने में? अभी तो खल, एक तो कपास की खल और कपास और उड़द चूरी। अच्छा। और मसूर की चूरी है। और इसके अलावा और कोई क्या देते हो? वो तो शुक्ला डालते हैं और बाकी शुक्ला डालते हो। तो शुक्ले के लिए आपने ये खेल बना रखी है, ये दोस्तों मैं दिखाऊँ आपको। यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि कपास क्या क्या देते हो आप? कपास और कपास खल और उड़द चूरी कुछ है ऐसा, जो कि मैं दिखाता हूँ आपको। कपास की खल है, टब में देते हैं सभी गायों को, अलग अलग से ये टब रख रखे हैं इन्होंने, क्योंकि टब में देते हैं। और इनके खाने के लिए भी यहाँ पे छोटी छोटी कुंडियाँ बना रखी है, कुछ इस तरह से लाइन वार कुंडियाँ बना रखी है। यहाँ पे गायों को ऐसे बांध रखा है और उसमें सूखला वगैरह इसमें डाल देते हैं, और चूरी वगैरह इसको इसे पानी में भिगो के देते हैं जिस तरह से, मतलब गला के देते हैं इनको पानी में डाल के उससे। और सभी गायों को दोनों टाइम देते हो ना? हाँ, दोनों टाइम देते हैं। दोनों टाइम ये खिलाते हैं गायों को। और डेली का खर्चा लगभग इनके लगभग 4,000 के करीब आ जाता है डेली का, और 1.5 क्विंटल समथिंग दूध इनका उतर जाता है। दोस्तों ये जो 4,000 का खर्चा बता रहे हैं वो केवल इनके ये खाने की है, बाटा जो बोलते हैं यहाँ पे, इसका खर्चा डेली का 4,000 का। और शुक्ला वगैरह हरा चारा वो अलग से है। और भाई ने यहाँ पे सुविधा भी अच्छी से कर रखी है यहाँ पे, क्योंकि ये तो काम करने वाले हैं। और जो यहाँ के ओनर है वो नीमच से हैं, नीमच सिटी से। क्या नाम है उनका? अमेज जी सक्सेना। वो यहाँ पे उन्होंने यहाँ पे ओपन किया हुआ है, और गाय वगैरह उन्हीं के है यहाँ पे। तो 20 से 22 गाय समथिंग है, और कुछ इस तरह से उन्होंने यहाँ पे सुविधा कर रखी है गायों के लिए, अच्छे से चादर वगैरह लगा के अच्छे से बाड़ाबंदी कर रखी है यहाँ पे, क्योंकि गायें यहाँ पे अंदर ही रहती है, बाहर नहीं जाती। और खुले में आ रहा है थोड़ा बाहर की साइड में, खेत में, यानी खेत में इन्होंने खोल रखा है यहाँ पे। तो ज्वार बो रखी, ज्वार भी है यहाँ पे जो कि गायों को खिलाते हैं। और अभी ये बोल रहे हैं कि जिले के हिसाब से भी गायों को अभी ज्वार वगैरह नहीं खिलाते हैं, जा नहीं पाते ना, वहाँ बैठते हैं ना। जी बिल्कुल। और कुछ इस तरह से यहाँ पे है, साफ़ सफाई का अच्छा कर रखा है इन्होंने। और नीचे ये पत्थर लगा रखे हैं जिससे कि ज़्यादा गंदगी ना होती है, और यहाँ पे जो इनका पेशाब वगैरह होता है वो भी इधर इकट्ठा हो जाता है, नाली में जाता है। और गोबर वगैरह उठा लेते हैं यहाँ से अच्छे से। इस तरह की गायें यहाँ पे इन्होंने रख रखी है, जिसका मतलब नस्ल कौन सी है इसकी? ये रेंडी बोलते हैं। रेंडी गिर गाय बोलते हैं इसको, गिर गाय है ये, नस्ल इनकी गिर गाय। और कुछ इस तरह से इन्होंने यहाँ पे खेले बना रखे जिसमें शुक्ला वगैरह डाल रखा है इन्होंने, कुछ इस तरह से। और बहुत सारी गायें अलग अलग है इन पे, बच्चे छोटे कुछ इस तरह से। ये छोटे बच्चे भी यहाँ पे हैं इनके। वो ये कौन सी है भैया, ये वाली गाय? ये देसी गाय बोलते हैं इनको। ये कितना दूध दे देती है डेली का? 4 से 4.5-5 लीटर का समथिंग इसका दूध होता है। और सभी तरह की गाय यहाँ पे मतलब इन्होंने रख रखी है ये। और ये छोटे बच्चे भी हैं, और ये सभी तरह की गायें यहाँ पे हैं, जो कि बड़ी भी है और छोटी भी हैं सारी गायें। और इधर सारे बच्चे जो कि छोटे छोटे बच्चे हैं इस साइड में इन्होंने रख रखे हैं अलग से। और इनका भी खाने का वही, इनको भी क्या आप बाटा देते हो? इनको बाटा देते हैं और 1 दूध पिलाते हैं, 1 किलो। अच्छा, इनको बाटा भी देते हो और 1 किलो दूध भी पिलाते हैं इनको। इनके भी काफ़ी अच्छी सुविधा करके, इनके भी लिए खेलें यहाँ पे बनी हुई लाइन वार।
जहाँ पे कि अच्छे से मुंह नहीं पड़ता है इसलिए टप में रखते हैं। खेल में इनका मुंह नहीं आता है, छोटे बच्चे हैं इसलिए इनको टप में खिलाते हैं। कुछ इस तरह का टप यहाँ पे नीचे रख देते हैं, ठीक है, ये पड़ा हुआ है इनके पास में। और कुछ इस तरह से इनकी सुविधा और बाड़ाबंदी भी अच्छे से कर रही है ना, ऊपर भी चादर लगे हुए हैं और पंखे भी अभी लगाएंगे बाद में, क्योंकि अभी इतनी ज़्यादा गर्मी भी नहीं है। जब गर्मी पड़ेगी तब पंखे भी सुविधा कर देंगे यहाँ पे। उनके गोबर की ये जो गोबर भी ये सेलिंग करते हैं यहाँ से। गोबर भी इनका लगभग इन गायों से एक ट्रॉली से गोबर हो जाता है 10 से 12 दिन के अंदर, या ज़्यादा से ज़्यादा करो तो 15 दिन के अंदर इनके एक ट्रॉली गोबर हो जाता है, जिनको आप ये सेल करते हैं। इनसे भी उनको इनकम होती है। और ये जो गौमूत्र इनका निकल रहा है इस साइड में, ये गौमूत्र जो अपन ये सारा ये खेत में डालते हैं। ये बोल रहे हैं खेत में डालते हैं जिससे कि सब्जी वगैरह में कीट वगैरह नहीं लगते हैं। और वो देसी खाद सरकारी खाद नुकसान नहीं होता। तो इनका कहना ये भी है कि मतलब ये जो गोबर है देसी और इनके जो गौमूत्र निकलता है ये सारा खेत में डालते हैं और सब्जी वगैरह उगाते हैं। तो ये बोलते हैं कि दूसरा खाद कोई भी यूज़ नहीं करते, देसी खाद ही यूज़ करते हैं। तो ये सारे टब पड़े हुए हैं बाटे के भरे हुए, जो कि इसमें मिक्स कर रखा है। भैया ये थोड़ा बताना मेरे को क्या है ये ऊपर मसूर की चूरी है। अच्छा, मसूर की चूरी है। और क्या मिक्स कर रखा है? अपने उड़द चूरी। अच्छा, उड़द चूरी भी इसमें मिक्स है। तो कितनी देर पहले इनको गीला करते हैं आप? ये 3-4 घंटे रखते हैं। अच्छा, 3-4 पहले इनको गीला करके रख देते तो अच्छे से गल जाती है और गायों को खाने में सुविधा अच्छी होती है। सारे टब पड़े हुए हैं सभी गायों के लिए। अच्छा, इससे क्या गैस वैस नहीं होती है गायों की। और एक भैंस रख रखी है बस इन्होंने, बाकी सारी गायें हैं। गौपालन अच्छे से कर रहे हैं ये, और इनसे इनकी इनकम भी अच्छी हो जाती है सारी, मतलब खेल वगैरह अच्छी बना रखी है इन्होंने। तो इस तरह से गायों को इन्होंने रख रखा है और सभी तरह की गायें यहाँ पे हैं। और तो सारी गायें इस तरह से यहाँ पे रख रखी है इन्होंने, जो कि बहुत सुविधा भी अच्छी है गायों के लिए। तो ज़्यादा मच्छर वगैरह भी यहाँ पे नहीं काटते हैं और हवा भी अच्छे से आती है खुले में, जो कि मैंने बताया। इनकम भी इनसे अच्छी हो जाती है दूध का डेली का, और ख़र्चा भी होता है इनके बाद, इनकम भी अच्छी हो रही है इनसे। और गौ पालन भी ये अच्छे से कर रहे हैं यहाँ। तो दोस्तों अब इनसे बात करते हैं भैया से कि इनकी सैलरी क्या है पर मंथ के हिसाब से, और ये कितने जने यहाँ पे काम करते हैं, इनसे पूछते हैं आज। तो भैया आप कितने जने हो यहाँ पे? 3 आदमी। अच्छा, 3 आदमी हो यहाँ पे आप? 2 भाई और एक मिसेज। अच्छा, दोनों ये भाई और इनकी मिसेज भी यहीं पे है, मतलब ये तीनों जने यहाँ पे रहते हैं। और आपकी सैलरी क्या है अभी? पर मंथ 17,000 तो मेरी है। 16,000 तो समथिंग पर मंथ की इनकी सैलरी। और आपके भैया की? 10 से 11,000। और आपके वाइफ की अलग से है या नहीं? मतलब इनके भाई मतलब टोटली 27,000 तीनों के लिए, मतलब 16,000 तो समथिंग इन दोनों हस्बैंड वाइफ के लिए, और 10,000 समथिंग इनके भाई के लिए, जो कि तीनों यहीं पे रहते हैं। तो दोस्तों इन्होंने जो गायें रख रखी है उनकी जगह भी ज़्यादा नहीं है, मतलब अच्छे से इनके हो रहा है इस जगह। 70 बाई 40 में इन्होंने बना रखा है सारा, जिस जगह में ये गायें रहती हैं। और अच्छे से इनके मतलब खुले में रह रही है गायें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अच्छे से मच्छर वगैरह भी अपने नहीं काटते हैं। तो दोस्तों इनका दूध जो है गायों का लगभग भैया कितने रुपये लीटर जा रहा है दूध इनका? 45 रुपये प्रति लीटर समथिंग इनका दूध जाता है, जो कि 1.5 क्विंटल समथिंग दोनों टाइम का होता है। और दूध ये बाइक पे सेल करने जाते हैं, मतलब घर घर में देते हैं। 55 और ये भैंस का है, जो भैंस तो इनके पास में है कि वो 55-60 रुपये समथिंग जाता है। और आप ऐसा दही छाछ वगैरह भी कुछ करते हो? वो अभी नहीं करते, गर्मी में करते हैं हम। पनीर बनाते हैं। पनीर बनाते हो? मतलब श्रीखंड बनाते हैं। अच्छा, गर्मी के टाइम में ये पनीर भी बनाते हैं दूध का, और श्रीखंड भी बनाते हैं, दही वगैरह छाछ का भी ये करते हैं। यहाँ पे घी वगैरह भी निकालते हैं। नीमच ही करते। हाँ, यहाँ से दूध नीमच लेके जाते हैं और वहीं पे प्लांट बना रखा है, तो वहीं पे सारा कुछ करते हैं, घर पे बनाते हैं मतलब। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करें और वीडियो को लाइक करें। एंड जो भी चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में आ रहे बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो दोस्तों साथ ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।